हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। अगर आप इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पे कोई रील्स वीडियो चला रहे हो दोस्तों, तो साउंड प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, साउंड में आवाज़ नहीं आ रही है, तो ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, कैसे सॉल्व करें, ये आवाज़ क्यों नहीं आ रही है दोस्तों, क्या कारण है और किस प्रकार से ये आवाज़ को लाएँ, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। और मेरे मोबाइल में फुल आवाज़ भी हो रही है, आप देख पा रहे होंगे, फिर भी ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल जाती है। ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों, कहीं भी आवाज़ नहीं आ पा रही है, मैं आपको बता देता हूँ। तो ये आवाज़ जब भी नहीं आ पा रही है दोस्तों, तो चलिए मैं यहाँ से चल के आपको ठीक करता हूँ। जैसे कि सबसे पहले करना क्या है, सिंपली आपको चले जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे। प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे जाने के बाद सर्च बार में चलते हैं। हम सर्च बार में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अपडेट कर लेते हैं दोस्तों। अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपको चले जाना है सीधा अपने मोबाइल के सेटिंग पर। जैसे मोबाइल के सेटिंग पर जाएंगे दोस्तों, आप यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने में दोस्तों यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको सभी को मालूम होता है। इस पर क्लिक करना है। वहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इस इंटरफेस पर आ जाओगे। आने के बाद में दोस्तों आपको ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर चले जाना है नीचे को डाउन करके। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में दोस्तों आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन मिल जाता है। मिलने के बाद में दोस्तों आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सभी इन्फॉर्मेशन को अलाउ रखना है यहाँ पर, और मैनेज नोटिफिकेशन को भी अलाउ रखना है, ऑन रखना है दोस्तों। और इतना करना है, स्टोरेज पे जाके क्लियर कैच कर लेते हैं, क्लियर डाटा नहीं करना है स्टोर। और इतना करने के बाद में फोर स्टॉप कर लेते हैं। फोर स्टॉप करने के बाद में दोस्तों आपको चले जाना है अपनी मोबाइल की इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन पे जाने के बाद दोस्तों आपको ट्राई अगेन करना है एक बार। आपको प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल में थ्री लाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एप्स हेल्प में जाना है दोस्तों। हेल्प में जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर रिपोर्ट है प्रॉब्लम पे जाके आपको जिस भी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ रही है स्टोरी से साउंड प्रॉब्लम, आपको यहाँ पर जाके यहाँ पर अपनी रिपोर्ट प्रॉब्लम पे करके यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पर प्रॉब्लम का लिख के टाइप करके प्रॉब्लम डाल देना है, सेंड कर देना है दोस्तों। 12 से 24 आवर्स में आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आई होप दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आए। वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।